नाजरीन, इस टाइम रात के 3:15 बज रहे हैं और मैंने एक खबर देखी जिसको समझा मैं आपके साथ लाजमी शेयर करूं। अच्छा, जो टर्की में जलजला है इसकी जो प्रेडिक्शन है वो 3 फरवरी को कर दी थी। एक फ्रैंक हुगर बीट्स हैं, ये बेसिकली डच रिसर्चर है। इन्होंने अपनी ट्वीट में कहा था सूनर और लेटर देयर विल बी अ मैग्नीट्यूड ऑफ 7.5 अर्थक्वेक इन दिस रीजन, साउथ सेंट्रल टर्की, जॉर्डन, सीरिया, लिबनान। और 6 फरवरी को जलजला आ गया। इन्होंने एक और बड़ी खौफनाक प्रेडिक्शन की है। बेसिकली ये रिसर्चर हैं और एक इदारा है SSGEOS, रिसर्च इंस्टीट्यूट फॉर मॉनिटरिंग जियोमेट्री। इन्होंने एक और प्रेडिक्शन की है या इनकी रिसर्च है। वो कहते हैं कि इसी लेवल का या इसी स्केल का मैसिव अर्थक्वेक पाकिस्तान, अफगानिस्तान और इंडिया को हिट कर सकता है। वेस्ट पर्पल जो बैंड है उसके जो अकॉर्डिंगली या उसके जो जद में जो आते हैं पाकिस्तान, अफगानिस्तान और इंडिया, यहाँ पे अगले 15 दिन में इसी लेवल का जलजला आ सकता है। इनकी वीडियो मेरी वीडियो के एंड पे लाजमी देखेगा और आप सबसे दुआ की अपील है कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इंडिया और पूरी दुनिया को ऐसे अर्थक्वेक से, आफात से महफूज रखे। अल्लाह ना करे इस तरह का दोबारा कोई जलजला है। पाकिस्तान ने ऑलरेडी 2005 में इस तरह के अर्थक्वेक को जलजले देखे हुए जितने बड़े पैमाने पे तबाही हुई। अल्लाह हम सबको महफूज रखे। मुझे इजाजत है, खुदा। Over Asia from Lake Baikal in the north down to the Indian Ocean, that has been on the radar for several days now, and also to the western portal band, and that marks the region from Afghanistan over Pakistan into the western part of the Indian Ocean, and we see India right in the middle. Interestingly, we're already seeing magnitude 5.8